السلام عليك يا أبا عبد الله السميع العليم من الشيطان الرجيم القديم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول النبي المكي المدني القرشي الهاشمي سيدنا ومولانا جد الحسن والحسين أبي القاسم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المسلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما قال فقد قال أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام للمتقي ثلاث علامات إخلاص العمل وخشوع الأمل واغتنام المحل صلوات مریدان محترم سوگواران مظلوم کربلا اللہ تعالی اور شہزادی العالم ہماری اور آپ کی ان تمام ضرورتوں کو اور اس عزا کو اس ماتمداری کو اور ان آنسوؤں کو قبول فرمائے. عشرہ محرم کی یہ تیسری مجلس آپ کے سامنے پڑھنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے اور چونکہ جو موضوعات کا انتخاب کیا جا رہا ہے مسئلہ یہ ہے کہ اس کو میٹھا پانا 25-30 منٹ کے اندر بہت مشکل ہے اور اس سے زیادہ وقت لینا میں مناسب نہیں سمجھتا اس لیے کہ آپ حضرات کی 24 گھنٹے مجلسیں کر رہے ہیں اور بانیان مجلس کی طرف سے بھی یہ حکم ہے کہ جو ہے آپ رعایت کریں لوگوں کی اور کسی کے ساتھ یا کسی کے اوپر میرا کوئی کمنٹس نہیں ہے. جو بھی باتیں میں عرض کرتا ہوں وہ میرے اپنے لیے ہے, بس میرا کام ہے بیان کر دینا. اس لیے کوئی صاحب جو ہے کسی بات کو میری اپنے اوپر نہ لے کہ مولانا صاحب جو ہے بلا صاحب کے اوپر بلا صاحب کے لیے پڑھ رہے ہیں, نہیں. میں صرف اور صرف جو ہے احادیث ملک السلام, احادیث معصومین اور وہ چیزیں جو روایت حدیث قرآن میں آئی ہے وہی آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. کل جس موضوع کے تحت آپ سے گفتگو جا رہی تھی, سلے رحم جو ہمارے معاشرے میں ختم ہو چکا ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری عمریں کم ہو گئی ہیں, برکتیں کم ہو گئی ہیں. میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ یہ سارے موضوعات اتنے وسیع ہیں کہ انہیں 25-30 منٹ میں سمیٹنا بہت مشکل ہے. تو کل بات یہاں تک پہنچی تھی, بہت جلدی جلدی کی, تب بھی جو ہے 30 منٹ ہو گئے تھے صرف اخلاص کے صلہ رحم کے بارے میں بتانے کی. آج میں یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کو, کل کے موضوع میں تھوڑا سا جو رہ گیا تھا بہت ضروری, کہ صلہ رحم تو خود چیز ہے, فضیلت بھی آپ نے سن لی, اس کی عظمت بھی آپ نے سن لی, لیکن اب یہ ہے کہ یہ صلہ رحم کیا کیسے جائے, کیسے صلہ رحم کریں. میں نے کل بتایا صلہ کے معنی ہوتا ہے جوڑنا, رحم کا مطلب یہ ہوتا ہے جو آپ کے قریبی رشتے دار ہیں, قریبی رشتے داروں سے کیسے میل جول رکھا جائے. اور بڑی بڑی مشکلات پریشانی ہیں, سخت باتیں ہیں, لیکن آپ کے سامنے جو ہے کوشش یہ ہے کہ اس کو آرام طریقے سے اور بہت آرامش کے ساتھ آپ تک پہنچا دی جائے. تو صلہ رحم کیا کیسے جائے, کس طریقے سے ہم اپنے رشتے داروں کے ساتھ صلہ رحم کریں, اس کے کم سے کم 3 راستے ہیں. ایک راستہ یہ ہے کہ ہم جو ہے مال کے ذریعے سے صلہ رحم کریں. جیسے ہمارے پاس الحمدللہ اللہ کا دیا ہوا پیسہ ہے. اچھا ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں,
ये जुमला मौलाना वसी हसन खान साहब का है कि अल्लाह ताला हर खानदान में एक बड़ा आदमी रखता है ताकि वो जो है दूसरे लोगों की आयादत कर सके, दूसरे लोगों का ख्याल रखे। आपने कभी सोचा है कि अल्लाह ताला तो आदिल है भाई, मुझे ज़रूरत, हमें और आपको ज़रूरत कितनी की, दो आँखों की थी तो अल्लाह ने हमें दो ही आँखें दी, ऐसा तो नहीं किसी से खुश होकर तीन दे दिया। और ये खुशी भी अल्लाह ताला की नाराज़गी होती है, किसी को तीन आँख हो जाती है या किसी को मसलन एक आँख जो दज्जाल उसकी अलामतों में से है। तो अल्लाह ताला है आदिल, उसकी अदालत तकाजा ये है कि अगर इनको जो दिया है वही मुझे दे, वही इनको दे, वही इनको दे। हम लोग चार भाई हैं, तीन भाई बिल्कुल गरीब हैं, एक भाई बिल्कुल अमीर हैं, तो ये अल्लाह का अदल इंसाफ तो नहीं हुआ। और आपकी ज़रूरत से ज़्यादा अगर आपको मिल रहा है बहुत तवज्जो, हमें ये लगता है कि अल्लाह ताला की मेहरबानी हमारे ऊपर है कि हमें ज़रूरत 100 रुपये की, अल्लाह ताला हमें 1000 रुपया दे रहा है। नहीं, ये 100 रुपया आपकी ज़रूरत के लिए है, 900 रुपये अल्लाह इसलिए आपको दे रहा है ताकि आपका इम्तिहान ले सके कि आपके भाई के घर में, आपकी बहन के घर में, आपके चचा के घर में, आपके मामू के घर में चूल्हा जल रहा है या नहीं चल रहा है। ये 900 रुपये जो इजाफी आपको मिल रहे हैं, ये अल्लाह माजल्ला आपके अल्लाह का आदर खत्म नहीं हो गया है, बल्कि अल्लाह बताना ये चाहता है कि तुम्हारी जरूरत से ज्यादा तो दिया आपको दिया जा रहा है, वो इसलिए दिया जा रहा है कि इसको आप सही मसरफ में ले आए। लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है, हम जो है क्योंकि हमारी फितरत में शामिल है, हम बढ़ाना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं। अभी कल आपने मुझे सुना कि इंसान जो है हरीस है, लालची है, दो चीज़ों के बारे में, एक इल्म के बारे में और एक जो है माल के बारे में, जितना पैसा आ जाए सब कम है। तो हर खानदान में अल्लाह ताला ने, तो पहला जरिया ही क्या है कि इल्म, पहला जरिया जो सिले रहम का है माल के जरिए से। अगर आपको अल्लाह ने नवाजा है तो आप भी दूसरों का ख्याल रखें माल के जरिए से, याद रखिएगा। दूसरा सिले रहम है ताकत के जरिए से, आपके भाई को अगर कोई मुसीबत आई आप चले गए। अच्छा, इसका मतलब ये नहीं है कि अब आपने सुन लिया मौलाना साहब ने कहा है कि भाई की मदद करनी है, अब भाई जालिम ही क्यों ना हो हमें उसके साथ देना है। नहीं, अगर वो मजलूम बात हो रहा है तब उसका साथ देना है, अब वो पहले ही से जुल्म करके बैठा हुआ है आप उसको साथ दें ये सिले रहे नहीं है अजीजान मतलब। तो एक जो है मान के जरिए, दूसरा जो है जान के जरिए, और तीसरा जो है फिक्र के जरिए। एक आदमी फिक्री लिहाज से बहुत कमजोर, आपने जाके कहा कि घबराओ नहीं, हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे साथ हैं, उसका सीना चौड़ा हो गया, वो आगे बढ़ रहा है, ये है सिले रहम। देखिए, मैं कोई बात जो है तारीख से हट करके नहीं कह रहा हूँ, तीनों बातें मैं आपको तारीख से अब दिखाता हूँ कि सिले रहम यह होता है माल के जरिए से, या होती है जान के जरिए से कि आप अपनी जान कुर्बान कर दें, आप पूरी जान लगा दें, या होती है फिक्री लिहाज से कि आप फिक्री सपोर्ट करें उसको और उसका हर जगह उसके साथ रहें अजीजान मतलब। अब आइए तारीख में देखा जाए, क्या तारीख में भी सिले रहम मिलता है? हमने जब तारीख का मुतालिया किया तो हमने देखा एक शख्सियत अबू तालिब के नाम से है जिसने माल के जरिए भी सिले रहम किया, अपना सब कुछ इस्लाम के लिए लुटा दिया, और जान के जरिए से कभी बिस्तर रसूल के ऊपर अली को लेटाया, और ये आदत इतनी अली को डाल दी थी कि शब हिजरत अली तैयार हो गए और रसूल से कहा कि अगर आपके मेरे आपके बिस्तर पर सो जाने से आपकी जान बच जाती है तो आप, मैं तैयार हूँ आपके बिस्तर पर सोने के लिए। और माल का मरहला आया, फिक्र का मसला आया कि फिक्र के जरिए कैसे सिले रहम की। तो रवायत गवाह है कि जब रसूल हर तरफ से मायूस होकर के लौटे तो अबू तालिब ने कहा मेरे लाल तुम परेशान क्यों हो? कहा कि चचा पूरे मक्के के लोग कह रहे हैं कि हम तुम्हारा साथ नहीं देंगे, हम मोहम्मद को कत्ल कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। पूरे मुशरिकीन मक्का रसूल के सामने, अबू तालिब के सामने आ गए, कहने लगे कि अपने भतीजे को समझा लो, अपने भतीजे को समझा लो, यहाँ जरूरत थी कोई सिले रहम करता। एक मतलब अबू तालिब ने मोहम्मद के सर के ऊपर या कांधे के ऊपर हाथ रखा और कहा मेरे लाल जो तुम्हारे जहन में आए, जो कुछ अल्लाह का पैगाम पहुंचाओ, अबू तालिब जब तक जिंदा है तुम्हारा कोई बाल बाका नहीं कर सकता। सलावत पढ़े मोहम्मद। माल के जरिए से सपोर्ट, सिले रहम,
जान के जरिए से और फिक्री लिहाज से हर एतबार से हमें अपने भाइयों का, अपनी बहनों का, अपने चचा का, अपने मामू का, अपने खाला का, जो रिश्तेदार आप बनी है, और इस्लाम सिर्फ अपने अपना नहीं चाहता। इसके बाद मसला जब अपने घर से निकल कर पड़ोसियों का भी मसला आता है, वो इंशाल्लाह सिले रहम के ज़हन में बयान करना नहीं चाहता और बयान भी नहीं किया गया है। वो जो हुकूक के पड़ोसी के हुकूक और जवार के हुकूक के बारे में वो इंशाल्लाह ताला अगर मौका आया तो वो आपके सामने अर्ज करूँगा। आज जो मैंने आपके सामने मौला अमीर मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम हदीस पेश की है, आपने फरमाया लिल मुत्तकी सलासो अलामात है। मुत्तकी की तीन अलामत है, इखलासुल अमल, जो उसके अमल में इखलास होता है। आज हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला जो है वो हमारे अमल से खुलूस निकल गया है, और वो सबसे ज्यादा दिखता कहाँ है, मुहर्रम में। अब आप कहें मौलाना नया नया रोज आप यही सब खाली पढ़ रहे हैं, मसाइल की कमी हो गई है क्या? सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। पता करते एक मरीज ऐसे भी सुन लीजिए तो क्या है। तो आज हमारे माशरे में हर आदमी जो यहाँ बैठा है और जो बाहर खड़े होकर सुन रहे हैं, वैसे बात को सुनता हूँ क्या नहीं, बात को सुनता कौन है, लेकिन फिर हो सकता है कि ये मेरा हौसले इज्जत है कि शायद कोई सुन रहा हो बेचारा, उसको यहाँ उलझन होती हो इमामबाड़ा में, तो मैं खड़ा होकर सुन रहा हूँ। उसके लिए भी मैं अर्ज कर दूँ कि हम और आप जो है आज के दौर में सबसे बड़ा मसला ये कि हमारा खुलूस खत्म हो गया है, इखलास खत्म हो गया है। इमाम फरमाते हैं कि मुत्तकी की तीन अलामत है। पहली अलामत ये कि उसका अमल खालिस होगा। अच्छा, इखलास की उल्टा क्या है, इखलास की अपोजिट क्या है, या उसका विलोम क्या है, उसकी जिद क्या है? रियाकारी। मैं रियाकार तो आपको नहीं कह सकता, लेकिन उसका इखलास हमारा खत्म हो गया है। अस्तगफिरुल्लाह, शहजादी कहीं बुरा ना लग जाए और आपको बुरा लग जाए, कोई मतलब शहजादी बुरा नहीं लगना चाहिए। तो हमारा इखलास खत्म हो गया है। अब आप कहें कैसे? अब देखिए, हम आए सऊदीया से यहाँ मुहर्रम करने के लिए, मैं आया हरदा में था वहाँ से मुहर्रम करने के लिए, हमारे दिशान साहब आए बम्बई से मुहर्रम करने के लिए, हर आदमी दूर दराज से यहाँ तकरीबन अक्सर लोग जो है बाहर से मुहर्रम करने के लिए आए। और अब हम देखिए, मैं पहले कह चुका हूँ मैं किसी के ऊपर नहीं पढ़ूँ, कोई अपने ऊपर ना रहे, लेकिन हर आदमी के ऊपर जाएगा जो भाई यार हम अपने नियत का सही करें। मेरा हमारा मकसद यही है हम बयान करने वाले का कि हम अपनी इसलाह करें। अब किसी के ऊपर फिर बैठे जो बैठे वो अपना सोचे अंदर अंदर। हम जल्दी में कह चुका हूँ, खुद ही 6-7 महीने के बाद आए, उसमें मुझे किसी के बारे में पता नहीं है कुछ। तो इखलास हमारा खत्म हो गया है। अब हम आए बम्बई से, अब मैं वहाँ दूसरे मोहल्ले का हूँ, तो अब रात के मंडी से मैं पहचान रहा हूँ कौन कौन आ रहा है कौन कौन नहीं आ रहा है, भाई वहाँ पढ़ रहा हूँ। अच्छा, आप ध्यान दीजिए, जाकिर जो होता है ऊपर बैठता है वो सबको देखता है, पहचानता रहता है कौन कहाँ टकराना है। तो अब मैंने देखा कि जब मैं मजलिस पढ़ रहा था तो फला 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 साहब जो है वहाँ तक आए, यहाँ नहीं आए, यहाँ गए वहाँ नहीं आए। तो मैंने अपने जहन में सोचा कि ये कौन सी बात हुई कि वो हमारे यहाँ नहीं आ रहा, तो हम भी उनके यहाँ नहीं जाएंगे, हमारे यहाँ नहीं आ रहे हैं तो हम भी उनके यहाँ नहीं जाएंगे। क्या ये शादी हो रही है या हमने न्योता दिया है? आप तो मुहर्रम करने के लिए आए थे ना, आप तो इमाम हुसैन के लिए आते हैं ना भाई, फिर हमारे जहन में ये कहाँ से आ गया कि वो हमारे यहाँ नहीं आते इसलिए हम नहीं जाएंगे? वो शादियों में होता है, मरने जीने में होता है कि वो आप हमारे यहाँ शादी में नहीं आए तो हम आपके यहाँ नहीं, चलिए समझ में आता है। आप हमारे मरने हमारे बेटे का अकीका था, आप नहीं आए, आपके बेटे का अकीका होगा, हम नहीं आएंगे, आपके यहाँ खतना था हम नहीं आए, हमारे यहाँ खतना होगा, आप नहीं आइए। मजलिस में तो ऐसा नहीं है, मजलिस में इमाम हुसैन की है, जो भी मजलिस कराता है चाहे वो पाकिस्तान से आके यहाँ करा रहा हो। ये बड़ा मसला है, ये न जाने कहाँ से ऐसा लफ्ज निकल जाता है, तो जरा कल से जो हमारे ऊपर भी केस उस लग जाए कि पाकिस्तान का जिक्र कहाँ से हो गया, ऊपर कब सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। इसलिए मैंने पदम कहा क्योंकि सबसे ज्यादा शुरू वही होता है भाई, हमारा हिंदुस्तान लाखों ना बेहतर इस मामले में।
तो अब हम देखिए, ये हम बिल्कुल एकदम सच वाली बात है। अगर हमारे जहन में ये आ रहा है कि फला मोहल्ले वाले हमारे यहाँ नहीं आते, तो हम भी नहीं जाएंगे। इसका मतलब ये कि फिर मजलिसे आप मोहल्ले वालों के लिए कर रहे हैं, मौला के लिए नहीं कर रहे हैं। ये तो एक रुख ये हो गया कि हम मजलिसों में नहीं जाते, तो आप नहीं जा रहे हैं तो आप सवाब नहीं का वहाँ पर। आप भी सोच रहे हैं कि वहाँ वाले नहीं आ रहे तो हम भी नहीं। क्यों? उनके बाप की मजलिस थोड़ी ना हो रही है, मजलिस मौला की हो रही है, शहजादी के लाल की मजलिस हो रही है। हमें तो जाना है, एक मैटर ये। दूसरा मसला ये है कि अब कभी कभी जब हम मजलिसों में जाते हैं तो हमने सोचा कि फला साहब ने, अच्छा एक मसला ये है, मिसाल उसाल तो लोगों को वो भी पूरी लगती है, मिसाल खड़ी कर दी जाती है जहन और करीब कर दी। तो अब लोग इतराब ना कि उल्टी सीधी आप मिसाल मेंबर से दिया करते हैं, ये भी मसला है ना। तो पब्लिक समझ नहीं पाती, देखो बहरहाल ये दुनिया है, किसी हाल में आपसे राजी नहीं हो सकती। वो सुना होगा आपने वाक्य कि एक आदमी जो है बाप बेटे थे, पैदल जा रहे थे गधे के साथ, तो एक गांव से गुजरे, गांव वालों ने कहा कि अजीब बेवकूफ है गधा और पैदल दोनों बाप बेटा जा रहे, दोनों गधे के ऊपर सवार हो गए। कुछ दूर आगे बढ़े, दूसरे गांव में कह रहे हैं कि अजीब अजब इंसान हो, एक छोटा सा गधा उसके ऊपर बाप बेटा दोनों सवार हो। दोनों बाप बेटा उतर गए, फिर बेटे को बिठा दिया, बाप पैदल चल रहा था। तीसरे गांव में पहुंचे, वहां लोगों ने कहा ये कैसा बेटा, बदअखलाक है, खुद गधे के ऊपर बैठा है, बाप पैदल चल रहा है। बदल दिया, बाप ऊपर बेटा नीचे। चौथे गांव में पहुंचे, लोगों ने कहा अजीब बेवकूफ, कैसा बेरहम बाप है, खुद घोड़े पे या गधे पे चल रहा है और बेटे को जमीन पे चला रहा है। तो उन्होंने सोचा कि लगता है गधे को अपने ऊपर लादना पड़ेगा। सलमान पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो किसी सूरत में लोग राजी आपसे होने वाले नहीं है। तो मैं आज ये कर रहा था कि देखिए कभी कभी ऐसा होता है कि आपने सोचा कि मौलाना साहब चले मजलिस पढ़ रहे, इनके अब्बा की मजलिस होती है, चले मौलाना रेहान साहब के अब्बा की मजलिस में। अगर आप ये सोच के आ रहे हैं कि इनके अब्बा की मजलिस में नहीं जाएंगे तो नाराज हो जाएंगे, कहीं पूछ न कि आप तो नहीं आए थे, और कह रहे थे कि आऊंगा आऊंगा नहीं आए थे। जैसे ही हमारी नीयत में ये चीज शामिल हुई, हमारा सवाब कम। देखिए हम और आप मुहर्रम करने के लिए 10 दिन के लिए आए हैं, 12 दिन 15 दिन के लिए आए हैं, जो बेचारा छुट्टी लेगा तो वो इतने ही दिन के लिए आए। तो ये सोचिए आप मुहर्रम में कि वो हमारे यहाँ आते हैं या नहीं आते हैं। आप तो मौला के लिए आए हैं, आप तो बीवी के लिए आए, फिर ये कहाँ से आ गया कि इनकी मजलिस उनकी मजलिस। मजलिस किसी की नहीं, हर मजलिस, चाहे वो शेरमाल की मजलिस हो, बिरयानी की हो, चाहे वो लाई की मजलिस हो, सारी मजलिसें बराबर हैं, चाहे वो कहीं के ऊपर होती हो। हमारी जिंदगी आप थके हुए हैं, और ये भी मैं कह दूं कि लाभ लोग कहें कि आप यहाँ लोहे पहने की मसला नहीं है, वो तो आपकी नियत को अल्लाह जानता है, शहजादी जानती है। आपको पता है कि आप यहीं रह के यहाँ क्यों नहीं आ रहे, हो सकता है कि आप थके हुए हो सकता है कि आप बीमार हो। भाई 24 घंटा मजलिस कर रहे हैं, दिन की मजलिस कर रहे हैं, रात के नहीं कर पा रहे हैं। बहुत से लोग रात की मजलिस कर रहे हैं, दिन के नहीं कर पा रहे हैं। तो वो आपकी नियत अल्लाह जानता है, रसूल जानते हैं, इमाम जानते हैं, जिनके लिए आप कर रहे हैं। लोगों की फिक्र मत करिए कि आप कहें कि मौलाना साहब ने कैसे पढ़ दिया, मेरा तो जहन में ऐसा नहीं कि मैं कहीं नहीं जाता, इसलिए नहीं। नियत आपकी क्या है? अगर आप ये सोच के नहीं जा रहे हैं कि फला इमाम बारगाह वाले हमारे यहाँ नहीं आ रहे इसलिए हम नहीं जा रहे हैं, तो आपका फिर इसका मतलब है कि आप मजलिस करने के लिए नहीं, आप रिश्तेदारी और रवादारी करने के लिए आए हैं। आजादारी में रिश्तेदारी और रवादारी नहीं चलती। हम सब जो है जहरा के मातमदार हैं, हम सब अली के मातमदार हैं। हमें जहाँ पर शहजा अगर हमारा जिस्म ताकत साथ दे रहा है तो हमें जाना चाहिए। अब आपको मैं एक और दास्तान सुना दूं कि आप अल्लाह ताला का यह कौल है और हदीसों में भी आया है कि किसी गैर खुदा के लिए अमल को अंजाम मत दो। क्योंकि मजलिसों में ये सब ज्यादा होता है, इसलिए मैंने आपको अर्ज कर दी। क्योंकि अभी हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह आज को लेकर के मिला के 7 दिन मजलिस हैं और सूरत महीना 8 दिन मजलिस। आप जहाँ जाए, जहाँ से आए वहाँ भी जाइए। तो अगर आपके पास आप ये सोच के नहीं जा रहे हैं तो ये बहुत गलत बात है। एक शख्स मस्जिद कूफा या मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ रहा था, मौला वहां पहुंचे, हमारे पहले इमाम अमीर मोमिन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम। वहां पहुंचे और देखा कि आदमी नमाज पढ़ रहा, बहुत स्पीड से फटाखट खड़ा कर रहा था, चार रकात नमाज पढ़ ली। वरन से बुलाया कि भाई नमाज थोड़ा आराम से पढ़ा करो, अल्लाह की बारगाह में आए हो, वक्त निकाला है तो कम से कम 4 रकात नमाज 4 मिनट में तो पढ़ो।
एक मिनट चार का तुमने पढ़ी ना, फरिश्ते समझ पाए कि अल्हम्दुलिल्लाह कब खत्म हुई, बोले तारीख कब पहुंचे, इन्ना अतैना कब शुरू किया, कल कौसर कब पहुंचे, ना फरिश्तों को समझ में आया ना अल्लाह के समझ, तुम्हें सवाब कैसे मिलेगा। ये मौलाना के जिम्मे कह रहा हूँ, तो मौलाना उससे कहा थोड़ा सा इत्मीनान के साथ आराम से अच्छे से पढ़ो। मैं नहीं कहता कि आधे घंटे में पढ़ो, ये चार रकात नमाज चार मिनट में, कम से कम दो मिनट में सुकून के साथ पढ़ो। तो उसने कहा ठीक है मौला, वो कह के फिर उसने अपना दोबारा नमाज शुरू की, मौला नमाज अलग पढ़ने लगे। अब वो नमाज उसने शुरू की और नमाज पढ़ने लगा, तो पहले उसने जो है चार रकात नमाज एक मिनट में पढ़ा था, अब एक रकात तो चार मिनट में पढ़ रहा है। 16 मिनट में जो है, सही मैंने हिसाब लगाया कि नहीं, 16 मिनट में जो है उसने चार रकात नमाज तमाम की, और ये अगड़ाई उड़ाई लेकर के मौला के सामने खड़ा हुआ है। अब सही है, मौला ने कहा कि पहली नमाज तुम्हारी कबूल थी, ये वादे कबूल नहीं, अभी जाना तो नहीं। बहुत अजीब जुमला आपके सामने कहने जा रहा हूँ, दुनिया समझे कि इबादत का मामला अल्लाह से, ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप कल बाद में मेरा गिरेबान पकड़ लें। मौला ने फरमाया कि तुम्हारी पहली नमाज जो तुमने एक मिनट के अंदर चार रकात नमाज पढ़ी थी, हो सकता है कि वो अल्लाह तुम्हारी नमाज को कबूल कर लेता, क्योंकि वो तुमने चाहे जैसे पढ़ी वो अल्लाह के लिए पढ़ी थी, लेकिन ये वाली नमाज तुमने अल्लाह के लिए नहीं अली को दिखाने के लिए पढ़ी थी। यानी मौला बताना ये चाहते है कि जब अली अमीर उम्मीद को दिखाने के लिए किया गया अमल कबूल नहीं, तो अगर आम मुसलमानों को, इस मौलाना को, उन मौलवी को, उन साहब को दिखाने के लिए अमल करेंगे तो कहां से कबूल होगा। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले के लिए करते हैं, जहाँ पहले शहजादी को राजी रहते वो इबादत का मसला है, इसलिए मैंने कहा। लेकिन मजलिसे जो है, हम तो मजलिसे इसलिए कि हमारी शहजादी हजरत ज़हरा राजी हो जाए, अली राजी हो जाए, मौला राजी हो जाए, उनकी खुशनुदी के लिए करें, इनके उनके मेरे लिए आप मजलिसों में ना जाएं। और ये भी महसूस है कि ये कौन पढ़ रहा है, फला पढ़ रहे नहीं, अगर आपका दिल कह रहा है, आपका मन राजी है, तो आप हर जगह मजलिसों में जाएं, थके हुए तो मत जाइए। लेकिन ये कि ये सोच करके मजलिसों को कैंसिल कर देना कि वहाँ के लोग नहीं आते, ये बहुत गलत बात है। हम तो शहजादी के लिए जा रहे हैं, वो ये जो आजादार है ये सब नौकर हैं, मैं आप जो इमाम बारगाह का कोई मालिक नहीं है, कोई किसी इमाम बारगाह का मालिक नहीं, सब नौकर है। मालिक तो इसके हुसैन है, मालिक तो इसकी फातिमा है, मालिक तो इसके हसन है, वो लोग मालिक है, हम तो नौकर है। तो हमें नौकरों से थोड़ी ना, हमें तो मालिक ने बुलाया है, हमें तो ज़हरा ने बुलाया है, हमें तो अली ने बुलाया है, हमें तो उनका मुँह देखना है, हमें उनका खुले मुँह देखना है, जो तबर्रुक बांट रहे हैं या जो फर्श अदा बिछा रहे हैं, वो तो नौकर है। बस एक बात, एक छोटा सा वाक्य मैं आपको और आपके सामने उसका तो इस इखलास के बारे में, इसलिए हर मामले में नमाज पढ़ रहे हैं, किसी को सदका दे रहे हैं, किसी की मदद कर रहे हैं, कहीं जा रहे हैं, कोई भी काम आप कर रहे हैं, आपके जहन में ये होना चाहिए कि अल्लाह राजी हो जाए। मजलिस कर रहे हैं बस बीबी राजी हो जाए, मातम कर रहे हैं बस बीबी राजी हो जाए, आप धीरे मातम कर रहे हैं, तेज मातम कर रहे हैं, अंजुमन को सेक्रेटरी को दिखाने के लिए सीना पीट रहे हैं, तो आपको सवाब मिलने वाला नहीं है, सेक्रेटरी सवाब देगा आपको। बीबी कहेंगे जिसके लिए मजलिस में जाओ उनके उनसे सवाब लो। अल्लाह का ये कौन रोजे के बारे में कि जो लोग रोजा किसी और के लिए रखते हैं, कोई भी अमल भाई दिन भर मजदूरी आपने हमारे यहाँ की और पैसा जाके इनसे मांग लेते आपको पैसा देंगे, अरे जाओ मौलाना के यहाँ काम क्यों, मौलाना से पैसा लो भाई। मातम आपने जो है मसलन सेक्रेटरी के लिए किया या गाँव वालों को दिखाने के लिए, तो मातम जाओ सवाब गाँव वाले से लो। एक आदमी था बनी इसराइल, सारे किस्से बने इसराइल के बड़े रहते उन्हीं के जमाने में इस तरह के लोग थे उल्टे सीधे। अब वो जो है एक आदमी था, बहुत बड़ा आबिद था। आप देखिए कि जब हम अल्लाह के लिए कोई काम करते हैं तो अल्लाह उस काम को ताकत भी देता है, मदद भी देता है। बनी इसराइल के जमाने का ये वाक्य इखलास के लिए, हमारा हर काम, किसी की हमें फिक्र नहीं करनी, लोग क्या सोचते हैं क्या करेंगे, जहन्नम में जाएं लोग, ना कोई किसी के साथ कब्र में जाने वाला है, ना कोई किसी के साथ महशर में जाने वाला है। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। बहुत जल्दी ये बात क्या मैं आपको सुना दूं, बहुत ये मुझे बहुत अच्छा लगा, इसलिए मैं आपके सामने इसको शेयर करना चाहता हूँ, आपके सामने अर्ज कर दूं कि बनी इसराइल का एक आबिद था। अब उस गाँव के अंदर जो है एक पेड़ लगा हुआ था,
और पेड़ के लोग जाकर के पूजा किया करते थे, जाकर के उसके सामने अपनी दुआ मन्नत मुराद माना करते थे और मन्नत मुराद पूरी हुआ करती। जैसे आपने देखा बकरी वाले बाबा और अभी मैं गए बोरिंग वाले बाबा, अगर बोरिंग नहीं हो रही वहाँ पानी निकल रहा था जहाँ मैं था ही नहीं, तो वहाँ के ऊपर पहुँचा तो जरा बोरिंग वाले बाबा, बोरिंग नहीं हो रही थी तो बोरिंग पानी निकल रहा, तो वहाँ छोटी सी कब्र बना दी और बोरिंग वाले बाबा हो गए, गड्ढे वाले बाबा, इसके वाले बाबा सुने। तो बनी इसराइल के जमाने में एक पेड़ था, दरख्त था, तो सारे लोग जाकर के वहाँ अपना इबादत करते थे, उस पेड़ से अपनी मन्नत मुरादें मांगा करते थे। अच्छा देखिए मन्नत मुरादें आप कहीं मांगिए, देने वाला अल्लाह है, अल्लाह को रहम आता है दे देता है। तो अब लोगों को बड़ा ये हुआ कि भाई इसको जो है पेड़ों कटवाना पड़ेगा, नहीं तो लोग गुमराह हो जाएंगे, अल्लाह को छोड़ देंगे। तो उस गाँव में एक आबिद था, इबादत करता था। आप मुझे कर लीजिए, मुझे भाई मैं तो मुसलमान हूँ, मेरी जिम्मेदारी है। पूरा गुस्से में निकले, अपना टांगी उठाई कुल्हाड़ी और निकल के पेड़ काटने के लिए निकला वो इंसान कि आज पेड़ काटने का ना रहेगा बास ना बजे की बांसुरी, जब पेड़ ही नहीं रहेगा तो लोग मांगेंगे कहाँ से। निकल के कुल्हाड़ी लेकर के आधे रास्ते पहुंचे, पेड़ के पास पहुंच रहे थे जब तक जो है उनसे मुलाकात हो गई। उसने कहा जा रहे हो, पेड़ काटने जा रहे हैं, ये पेड़ जो है गुमराही फैला रहा है, पूरे गांव के लोग जो है गुमराह होते जा रहे हैं, अल्लाह को भूल करके इमाम मार्ग छोड़ करके यहाँ आकर के मन्नत मुरादे मांग रहे हैं। तो उसने कहा कह रहे मत काटो। उसने एक मिसाल दी, ये भी इंशाल्लाह अगर मौका तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे शैतान कहाँ कहाँ से हमें बहकाता है, कैसे कैसे शैतानों ने शैतान ने लोगों को बहकाया है। सलवात पढ़िए मोहम्मद। मैंने कहा तो नहीं पढ़ो, जितना लंबा वाक्य हो आप बिल्कुल घबराइएगा, 30 मिनट के अंदर इंशाल्लाह ताला आपकी ये इबादत का सिलसिला तमाम हो जाएगा। तब वो आबिद निकला और यकीनन हो सकता है कि आपने सुना भी हो, आबिद निकला और शैतान से उसकी मुलाकात हो गई। शैतान ने उससे एक जुमला कहा कि देखो अगर ये पेड़ काटना बहुत जरूरी होता तो अल्लाह ताला के पास इतने फरिश्ते हैं, इतने रसूल है, अल्लाह किसी रसूल को भेजता है काट देता है। उस जमाने में हम बनी इसराइल के जमाने में रिवायत है कि एक साथ 70-70 अंबिया जो है टहला करते थे। ये हमारी और आपकी बदबख्ती है कि हमारे पास आज जो है हमारा एक इमाम वो भी पर्दे के अंदर है। एक जमाना 70 अंबिया जैसे आज मौलाना मौलवी कदर नहीं है, ये बिल्कुल वही जमाना चले। एक जमाना ऐसा था कि अंबिया और हमारे लेकिन ये कि हर तरफ अंबिया रसूल हर जगह आराम से मिल जाया करते, जैसे आज आपको मौलाना मिल जाते हैं वैसे ही उस जमाने में अंबिया रसूल मिलते थे। लेकिन लोगों ने कदर नहीं की, अल्लाह ने सारे अंबिया रसूल को हमसे छीन लिया। आज मौलाना कदर नहीं कर, सकता है कि एक जमाना ऐसा है कि हमें कोई मौलाना ना मिले। एक जमाना था ऐसा जो जिस वजह से ये बानी है तंजीम ने जो है तंजीमुल मकातिब की बिना रखी, वो सारा मौजू मैं छेड़ना नहीं चाहता, बहरहाल अपने मौके पे आ जाऊँ। शैतान ने उससे कहा कि अगर अल्लाह को ये पेड़ कटवाना होता तो इतने सारे अंबिया टहल रहे हैं, जिसे रसूल से कहते जाओ भाई पेड़ काट दो, तुम्हें क्या तकलीफ है, तुम क्यों काटने के लिए, तुम भी जाओ अपना आराम करो, कोई रसूल नहीं काटने के लिए आ रहा है, कोई इमाम नहीं काटने के वाला। उसने कहा नहीं, ध्यान साहब के रहते हुए कैसे शिवनी में जो गलत हो सकता है, निकल गए। शैतान ने कहा कि ठीक है पहले मुझसे लड़ लो तब आगे बढ़ना। अब शैतान ने ऐसा नहीं शिवनी थोड़ा बहुत गाली वाली देखी है, हाँ एक जगह में पहुंचा सारे बच्चों से गाली आती है, सदा कहा नहीं गाली नहीं आती, इतने लोग किसको किसको इसमें गाली आती है। अब कोई कहे कि नहीं आती छोटा है, तो मुझे भी गाली आती है, नहीं देते एक अलग मसला है। हिंदुस्तान में रह के आपको गाली ना आए तो उसके बदले में कि आप कहाँ रहते हैं भाई, दिन भर गाली सुनते रहते हैं, आप नहीं सुनते दूसरे दिन सुनते तो रहते हैं। तो अब वो शैतान से खिदस्त वगैरह बांध हुए, शैतान ने उनका कॉलर पकड़ा, शैतान ने पकड़ा और ये पटका मौलाना साहब के पास पूरा जोश था, उठा के शैतान को पटक दिया, सीने पे सवार हुए। शैतान ने हाजड़ा ऐसा कहा मुझे छोड़ दीजिए मौलाना साहब। मैंने कहा कि ठीक है छोड़ देता हूँ। उसने कहा कि अगर आप ये छोड़ देंगे, वैसे भी पहले कह चुका हूँ मुझे किसी और रसूल की जिम्मेदारी है, जो ले दे के अपना काम चला लीजिए। देखिए पहला मरहला यही आता है, जो ले दे के काम चला लीजिए। मौलाना साहब ने कहा कि आज कभी मजलिसों की मंदी चल रही, लॉकडाउन चल रहा है, ना कहीं अशरा है, ना कहीं निकाह है, ना कहीं मैयत है। सवाल पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। देखिए 29 मिनट हो गए हैं, 2 बजे बैठा था।
वक्त के लिहाज से तो जाने दीजिए, बहुत जल्दी आपको ये वाक्य अर्ज कर दूं। मैं अपने वादे से आगे बढ़ रहा हूँ। 30 मिनट मैंने कहा था, बहुत जल्दी 29 मिनट हो गए। तो उसने कहा शैतान ले ले कुछ काम करा रही है, और अगर आप कहें तो मैं रोज आपके घर एक जो है लिफाफा पहुंचा दिया करूंगा, आप क्या जरूरत है इस पेड़ काटने की। मैंने कहा ठीक है, अच्छी बात है, पहुंचा दिया करिए। और मैं अपना वहां से उठा, शैतान ने भी अपना लिफाफा खड़ा, मैंने भी अपना खड़ा पड़ा कि अपना घर खोल गया। रोज सुबह अपना एक लिफाफा, दो जगह 3-4 दिन आए, 5वें दिन लिफाफा लाया। फिर मैंने कहा अब तो आसान है, कुल्हाड़ी उठाया, ठीक चलना है काटने के लिए। और जो शैतान फिर सामने आ गया, अब मुझे पूरा कॉन्फिडेंस था, एकदम यकीन था कि आपकी बार फिर पटा सकता हूँ। एक बार तो जिसको हरा देता है तो पूरा यकीन था कि आपकी बार फिर हरा दूंगा। शैतान थोड़ा सा अकड़ा कि नहीं काटने दूंगा। मैंने कहा अच्छा, तो कल का 5 दिन पहले का भूल गए। और अब शैतान से फिर लड़ाई शुरू हुई। शैतान ने मेरा गिरेबान पकड़ा, मैंने शैतान का पकड़ा, आपकी बार मामला पलट गया था। शैतान मेरे सीने पे था और मैं जमीन पे था। अब मैंने कहा कि ले देख कुछ बात बन जाए, तो उसने कहा कि पहले बाता करो तुम पेड़ काटोगे नहीं। मैंने कहा उसे तो ठीक है, अब तो कहां काटने वाले हार चुका हूं, बस ये बताओ जब मैं कल आया था तो मैं जीता था और आज तुम जीते हो, वजह क्या है। उसने शैतान कह रहा, शैतान ने कहा कि जब तुम कल आए थे तो दिल में ये था कि अल्लाह को राजी करना था और फिर तुम अल्लाह के लिए काटने के लिए आए थे, लेकिन आज जब आए हो अल्लाह के लिए नहीं, लिफाफे के चक्कर में आए हो, इसलिए कल अल्लाह तुम्हारे साथ था, आज अल्लाह तुम्हारे साथ नहीं है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। तो जब हम अल्लाह को राजी करने के लिए करते हैं तो हमारा हर काम, हमें कोई जलील नहीं कर सकता, हमें कोई रुसवा नहीं कर सकता। इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने करबला के मैदान में यही दुआ था, मेरे अल्लाह ये जान, ये माल, ये अकबर, ये सफर, ये और मोहम्मद, ये कासिम, सब तेरे लिए कुर्बान है, मुझे किसी दुनिया का खौफ नहीं है, किसी का डर नहीं है। हुसैन इब्ने अली ने करबला के मैदान में अपना सब कुछ सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए लुटा दिया। मैं बस इतना अर्ज करना चाहता हूँ कि मजलिसों को ये सोच करके मत छोड़े कि वो हमारे यहाँ नहीं आते या वो यहाँ ऐसा होता है, नहीं, हम तो शहजादी के लिए आए हैं, हमें जहाँ मौका मिलता है वहाँ हम शरीक हों, सिर्फ ये सोच करके हमारी नीयत ये होनी चाहिए। हमें किसी साहिब मजलिस से मतलब नहीं, हमें तवज्जो बांटने से मतलब नहीं, उनसे हमारा झगड़ा उससे हमसे मतलब नहीं। ये मजलिस उसके बाप की नहीं, ये मजलिस उसके लाल की हो रही है जिसने अपने बाबा से पूछा था, बाबा मेरे लाल पे मातम कौन करेगा, बाबा मेरे लाल पे रोए कौन। तो रसूल ने फरमाया था, ए शहजादी, ए बेटा फातिमा, घबराओ नहीं, खुदा एक ऐसी कौम पैदा करेगा जिसके जवान तुम्हारे जवानों का मातम करेंगे, जिसके बूढ़े तुम्हारे बूढ़ों का मातम करेंगे। सो बवारो कयामत हो गई, आज 3 मुहर्रम है, 3 मुहर्रम और 2 मुहर्रम की जो रात गुजरी है वो दिन ऐसा था कि हुर से इमाम हुसैन की मुलाकात हुई थी। हुर वही था जब हुर का लश्कर सामने आ रहा था तो प्यास से बिल्कुल निहाल था, हर लश्कर वाला प्यासा था, जबान में बाहर निकली हुई थी। लश्कर हुर का एक आदमी कहता है कि जब हम हुसैन के पास पहुंचे, हुसैन चाहते तो हम सबको मार डालते, हमें शहीद कर देते, लेकिन हुसैन ने ऐसा ना किया, मौला हुसैन ने सबको पानी पिलाया। वो कहता है आलम ये था कि मुझे जब पानी मिला तो मैं इतना प्यासा था कि जल्दी में मैंने मेरे हाथ से कासा छूट गया, पानी गिर गया, आका हुसैन ने मुझे अपने हाथों से पानी पिलाया। हुसैन को मालूम था कि 4 मुहर्रम आएगी पानी बंद हो जाए, 7 मुहर्रम आएगी पानी खत्म हो जाएगा। हुसैन के जज्बे को सलाम, किसी ने कहा मौला ये तो हमारे दुश्मन है, इन्हें पानी क्यों पिला रहे हो। हुसैन ने कहा मैं साकी कौसर का लाल हूँ, ये कैसे मुमकिन है कि इंसान प्यासे रह जाए और हुसैन के पास पानी मौजूद रहे। ये हुर का लश्कर था जिसको हुसैन ने पानी पिलाया, लेकिन शामे गरीबा में हमने देखा कि हुसैन की 4 साल बच्ची शिमर के पीछे पीछे जा रही थी। ए शिमर थोड़ा सा पानी दे दे, शिमर मलून ने इंसानों को पिलाया, सकीना ने समझा कि शायद जानवरों को पिलाने के बाद पानी पिला देगा, उज्जत तमाम करनी थी।
एक मतवा सकीना अपना कुजारी शिवन के पीछे पीछे चल रही थी। रावी बयान करता है मलून ने लश्कर वालों को पिलाया, जानवरों को पिलाया, बच्ची समझ रही थी कि अब पानी मिलेगा। एक मतवा सकीना के सामने सारे पानी को जमीन पर गिरा दिया। बच्ची तड़पने लगी, नहर फुला कर रुक गया। ए चचा पास जरा शिमर को देखो, पानी जमीन पे बहाया जा रहा है, आपकी बच्ची को पानी ना दिया गया। अजब नहीं वाजी की आवाज आई हो, ऐ सकीना अब पास शर्मिंदा है। سیاد الدین سر میں قبول مات